कुंदन जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए मैंने लिखा है। शायरी के अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नहीं जो दिल में जगह तो नज़र में रहने दो, नहीं जो दिल में जगह तो नज़र में रहने दो, मेरी हयात को तुम अपने असर में रहने दो। मैं अपनी सोच को तेरी गली में छोड़ आया हूँ, मैं अपनी सोच को तेरी गली में छोड़ आया हूँ, मेरे वजूद को ख्वाब के घर में रहने दो, मेरे वजूद को ख्वाब के घर में रहने दो।